एक पार्ट आज आप देख सकते हो एलईडी स्मॉल बैग, इस तरीके से पैकिंग में आता है। काफी अच्छा बैग है, लुक चेकआउट कर सकते हो। काफी अच्छे इसमें मोड्स मिल जाते हैं, काफी मिक्स मोड्स हैं। बाकी आप अपने फोन से कंट्रोल कर सकते हो, फोन की ऐप से जो भी आपको मोड चाहिए तो वो इसमें आप डिस्प्ले कर सकते हो। डिस्प्ले एलईडी बैग काफी अच्छा है, सिंगल एलईडी के अंदर आता है, देख सकते हो। वन आइस काफी अच्छा है। अंदर का स्पेस चेकआउट कराऊंगा तो आपको काफी अच्छा स्पेस मिल जाता है। 2 स्कैन ऐप मिल जाती है और इस तरीके से एक वायर मिलती है। आप इसके साथ अपना पावर बैंक यूज करके इसमें आप एलईडी यूज कर सकते हो। डिस्प्ले काफी अच्छा, आप साइड पैक देख सकते हो, इस तरीके से पॉकेट मिल जाती है। बाय कर सकते हो हमारे स्टोर पे विजिट करके या फिर हमारी ऑनलाइन वेबसाइट पे। थैंक यू सो मच।